वर्ड कैसे निकालने थे, मैंने पहले भी आपको बताया था। जितने भी आप स्ट्रोक लिखोगे उसको आपसे 5 से डिवाइड करना है, तो आपके ग्रॉस वर्ड आ जाएंगे। देखिए इसके 358.4 है। एरर 16 एरर हुई थी इनकी, और 26 टोटल इनकी 26.5 एरर है। तो देखिए एरर कैसे निकल रहा है इनके 26.5 26.5 थे, जो कि इनकी टोटल एरर थे। तो आपको बताया था मैंने प्रीवियसली कि एक एरर पर आपके 2 वर्ड है वो काट लिए जाएंगे। तो इसी प्रकार इनके 53 है वर्ड काट लिए गए। तो देख सकते हो आप, टोटल इनके 358.4 थे, उसमें से 53 निकाल दिया, आपके 305.4 रहेगी, तो इनकी स्पीड रहेगी 30.54। तो देखिए ये आरटीआई का रिप्लाई है, एक भाई ने शेयर किया। भाई का बहुत बहुत धन्यवाद इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए। तो देखिए नेट स्पीड आपकी कैसे निकलेगी उसको देखते हैं। तो देखिए पेनल्टी फॉर एरर पीई GWR का ग्रॉस वर्ड 2 words विल बी डिडक्टेड फ्रॉम एवरी सिंगल मिस्टेक। यदि आपकी एक गलती होती है तो आपके 2 वर्ड काट दिए जाएंगे, मतलब आपके 10 स्ट्रोक आपके माइनस कर दिए जाएंगे। देखिए आपकी टाइपिंग हुई थी 13/1/2018 को, बैच नंबर 3 D SSS। टाइपिंग स्पीड थी आपकी 35 वर्ड पर मिनट। ये आपके किसी क्लर्क पोस्ट का आपका ये टाइपिंग टेस्ट था। 10 मिनट मिले थे आपको टाइपिंग के। तो देखिए ये आपका पैराग्राफ था, कुछ इस प्रकार से आपको एक पेज दिया जाता है जो कि आपको टाइप करना होता है, जिसमें यहाँ पे मेंशन होते हैं टोटल स्ट्रोक्स कितने हो चुके हैं आपके। देखिए इस पैराग्राफ में आपको टोटल 2101 स्ट्रोक्स मिले थे। यदि आप ये कंप्लीट कर देते हो और आपके पास टाइम है तो आप फिर से स्टार्टिंग से ही आप टाइप वो कर सकते हो। अब बात करते हैं टाइपिंग स्पीड आपकी कैसे निकाली जाएगी, किस प्रकार से आपको टाइपिंग स्पीड निकालनी है, कितनी मिस्टेक्स है, कितनी मिस्टेक्स के आपकी कितने स्ट्रोक्स है वो कट किए जाते हैं, टाइपिंग स्पीड का फॉर्मूला क्या रहता है आपका। तो चलिए देखते हैं। देखिए जैसा कि 10 मिनट्स मिलेगी आपको टाइपिंग के लिए। 10 मिनट्स में मान लीजिए आप 2000 स्ट्रोक्स है वो टाइप करते हो, तो देखिए वर्ड कितने हो जाएंगे आपके। तो आपके वर्ड हो गए 400 वर्ड्स हो गए आपके। अब बात करें मिस्टेक्स की, तो मान लीजिए आपकी 10 गलती है, 10 मिस्टेक्स आपकी, तो आपके 20 वर्ड्स है वो माइनस कर दिए जाएंगे। तो आपके हो जाते हैं 380 वर्ड्स। तो उसको 10 से डिवाइड करके आपकी टाइपिंग स्पीड आ जाती है 38 वर्ड पर मिनट। ये आपका टाइपिंग फॉर्मूला है। एक गलती पे आपके 2 वर्ड्स है वो माइनस कर दिए जाते हैं टाइपिंग स्पीड में। बैक स्पेस आप जितना चाहो उतना यूज कर सकते हो। ये आपका फॉर्मूला है टाइपिंग टेस्ट का। एक गलती पे आपके 2 वर्ड्स ऑफ माइनस कर दिए जाते हैं। बात करें मिस्टेक्स कितनी अलाउड है, तो इसमें एक भी मिस्टेक्स आपकी अलाउड नहीं है। यदि आपकी एक भी गलती होती है तो आपके 2 वर्ड्स है वो माइनस कर दिए जाते हैं।